बारिश का मौसम बहुत चल रहा तो हमने सोचा आज नारियल की चटनी बनाते हैं डोसे के साथ खाने के लिए। तो मैं लेके आ गई नारियल और उसको फोड़ दिया और इसको स्क्रू ड्राइवर से लेके हमको छिल लेना है और इसको इस तरह से काट कर उसमें मिर्ची, पुदीना और करेपाक डालकर हम उसको मिक्सर जार में पीस लेंगे। और तड़का मारने के लिए तेल में लेंगे राई, करेपाक के पत्ते डालेंगे, थोड़ा सा हींग डालेंगे और जो पीसा हुआ चटनी है वो डाल देंगे और ये हो गया आपका चटनी रेडी।